ड्राइवर को कपड़े के साथ जब यहाँ पर आप प्रेस करोगे तो अगर वो कपड़ा ब्लैक हो जाता है बिल्कुल ही, दैट मीन्स कि हर एक लाइन के अंदर ब्लैकनेस आ गई है एसी सिस्टम में। और एसी में ब्लैकनेस होने का मतलब है कि सारा एसी सिस्टम, कंप्रेसर, कंडेंसर और कूलिंग कॉइल तीनों को चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको यहाँ पर कोई सजेस्ट करता है कि सिर्फ एसी कंप्रेसर चेंज कर लो और ये सारी मैं लाइनें साफ करके लगा दूंगा, तो 1-2 महीने के बाद या 3 महीने के बाद ये एसी कंप्रेसर नया जो आप लगा रहे हो ये भी खराब हो जाएगा। सो जब भी ऐसा होता है आपको एसी कंप्रेसर, कंडेंसर, कूलिंग कॉइल तीनों को चेंज करना चाहिए, एसी लाइन को प्रॉपर साफ करना चाहिए। तो आपने कभी ऐसा आपके एसी सिस्टम में देखा तो मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। आई होप इस वीडियो से आप कुछ सीख पाए हों। अगर वीडियो अच्छी लगी ना, ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।